ये राजू सुन, हम्म, वो रूममेट के लिए बोला था नहीं विजय, हाँ गुड न्यूज़ ये है कि उसके पास घर बिल्कुल भी नहीं है। वो सामान लेके फिर रहा है हॉस्टल टू हॉस्टल। अच्छी बात यह है कि कल वो आ रहा है देखने के लिए, बट बुरी बात यह है कि उसकी नज़र में 3-4 घर ऐसे हैं, तो जो समझ में आएगा वहाँ पर रह जाएगा वो। मैं बोल रहा हूँ कि तेरे वाले से भी एक बार बात कर ले। ठीक है, मैं बात कर लूँगा। अच्छा सुन, वो कृष्णा नगर का एरिया बताया था ना? वो जूनियर आर्टिस्ट वाला? हाँ हाँ, जूनियर आर्टिस्ट वाला। एक बस निकलती है सवेरे यहाँ से, पूरे जूनियर आर्टिस्ट को रामोजी फिल्म सिटी लेके जाती है। एक दिन का 1500 रुपये देते हैं और 2 टाइम का खाना भी देते हैं। हम लोग सिर्फ यहाँ से कृष्णा नगर जाना बस, और वहाँ जाएंगे तो मुझे भी अच्छा अच्छा आइडियाज़ मिल जाएंगे। और तू तो ऐसे भी हीरो जैसे दिखता है, क्या पता तू भी कोई डायरेक्टर की नज़र में आ जाएगा। इससे हमारा दोनों का फ़ायदा होगा। क्या बोलता है? हाँ, आइडिया तो अच्छा है, और अधिक पैसों की बहुत सख्त ज़रूरत भी है अपने को। अभी तो 3 बज रहे, कल निकलते हैं ना फिर सुबह सुबह नहा धो के।